इस एक फ्रेम में लेफ्ट पे कोटली सतिया के पहाड़ है और राइट पर आज़ाद कश्मीर के पहाड़ है। मैं ज़रा यहाँ पे आगे होकर यहाँ से देखने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे एक्चुअली सेफ्टी ग्रिल्स वगैरह नहीं है, तो मैं पाँव थोड़ा सा ज़रा पक्का रखेंगे क्योंकि स्लिप हुए तो डायरेक्ट नीचे जाएंगे। ये देख, आज हमारी राइड के साथ साथ हमारी हाइकिंग हो गई है क्योंकि हम उस वक्त से पहाड़ पर ही चढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर ये क्योंकि इस जगह का टॉप है और इसमें ये जो एरिया है ये सारा